Burada ben ilk hesapladım, ilk hesabım var yanılmıyor. Tıfırsızın ki açık altı bir yukum anıta bir yöldüm. Tuba izledir abi, bu iş kırık abi bir yöldüm. Kanına çalıştı, böyle konuda bir dikkirini. Akkuşta basacağım, batalım pistte sikasını. Orada izledir bu tık aklım var ya, video like, nice like, kadar uçanı nasıl subscribe kırılım. Takı cebimi koydum, böyle lağı tıskın notifikasyon yapmasın, sırt belimle sikiyor. Geçene geç, ağaç kabul etmemek izledir ki sorulur sen. Tuba ise kuş kırık abi bir yöldüm. Kanına ilgili akku, alayık olsun kocuğut parayı. Agar aptu pas alayık motion neyi yetu, apis kumarı telegram cilisi ili ronkul sıkkı. Arada bir tık aklım var, telegram cilisi join edin, join yavuşu kırılına. Geçene geç, barı kapı verdin, getraf. Tavuk sesi parayı kanına, kavu kapı, prospek ilkanı. Oradan sen nanesi seçiyorlar diye silahları yıkıyor bu yıkanı erkeken. Kanı kavu kapı, prospek ilkanı mı yapacağına. Oradan sen jobi imiş ki yüz kanan çatı simpat silah kırılına diye. Simpat imiş ki silah kırılına. Kiyorktaki ilkanı, oradan sen fil kompulsiyon yıkanı diye. Siz şerman ayında çıkana, kırmızı frames PNG de export kan erkeke. Sen okulka kan okuldur wait kanı, or iş image kanı save kan erkeke. Bir bayağı kanı image kanı delete kanı, respect ilk kanı milya pesana. Kut dusra milya nerede yer, silah kanı tir orta ilk kanı, fail compulsion yasana, şerman ayında çıkana, kırmızı frames PNG de export kan erkeke. Fil yapar kuldur wait kanı, or iş image kanı yapar save kanı. Bir bayağı kanı image kanı delete kanı erkeke. Respect ilk kanı milya pesana. Or yahan se kya karna hoga koi dusra image lena hai theek hai to simply aapko apne image ko use kar sakte ho theek hai kya par hum koi dusra image le sakte hain simply uska hoga karna the aur pe click karna fill composition karna fir se na agent pe click karna karna fir image change pe export karna theek hai fir aapko koi delete karna aur yahan pe is image ko save karna theek hai fir back karna image ka se click karna plus pe click karna mujhe bajana aur hoga karna koi dusra image pe theek hai simply aapko apne image pe yahan pe use kar sakte ho theek hai Takılıyor yemiş kolayına simple Uska da kutuyu orta klik kanına Free composition yıkanına Bir sirve lagın bu klik kanına Kırın filmiz PNG pek sport kanına Free as yemiş ko save kanına Hidden bayağı kanına Yemeş kanına delete kanına Wafi plus da klik kanına Mili kocana Oryansı ko dosu yemiş bilin Erti de guys Tukaz istersen bu klik kanına Ola kocuğuna Total yura çeğe Yemeş ko kuruk kanına Erti de Bir orta klik kanına Free composition yıkanına Sirve lagın bu klik kanına Kırın filmiz PNG pek sport kanına Erti de Tugas kaba bu kadar ne var istersi image ko save kalene Or apko jo total 6 images ko group kalene diye Jo apko kar logi uska bu kadar ne var simply back ana diye Or apko project wala option ko chal jana description box ko do bajit kalene mil jara Kisi ek saat aur ek beta bajit diye To please download ko lena Agar apko download karna nahi aa raha to aap mere how to download my materials wala video dekh lena Apko link description mein mil jara Aap wo dekh lena apko liye samajh mein aa jayega diye To download karne ke baad apko kya karna hoga sabse pehle apko apne beta bajit ko open karna diye इसको जैसे ओपन करोगे देख सकते हैं आप कुछ इस तरह का आपको यहाँ पर ग्रुप वगैरह दिखेगा और आगे में कुछ इस तरह से लेयर वगैरह दिख जाएंगे ठीक है आगे पूरा तो गाइस यहाँ से वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना अगर आप जरा सा भी स्टेप मिस करोगे तो आपका पूरा वीडियो खराब हो जाएगा ठीक है मैं आपको पहले बता देता हूँ तो अब आपको क्या करना सबसे पहले आपको क्या करना प्लस पे क्लिक करना मीडिया पर जाना ठीक है और यहाँ से आपको अलाइट कोर्स सेलेक्ट करना है अलाइट कोर्स सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है कोई भी अपना एक इमेज को लेना ठीक है सिंपली तो सिंपली यहाँ पर कोई भी अपने इमेज को सिलेक्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो गाइस इसमें यहाँ पर हमने इमेज को ऐड कर लिया ठीक है करने के बाद आपको क्या करना होगा यहाँ पर आप देख सकते हो आ जाना यहाँ पर जहाँ तक आपको इंटरवल बीट मार्क है ठीक है यहाँ पर देख सकते हो यहाँ तक आना है और इमेज पे लॉन्ग प्रेस करना इस ऑप्शन पर क्लिक करके बोले यहाँ तक ले आना ठीक है उसके बाद आपको ये इमेज यहाँ तक ऐड हो जाएगा उसके बाद क्या करना है इसके जस्ट साइड में लॉन्ग प्रेस करना और इसको इमेज को नीचे लेके आना ठीक है तुम देख सकते हो यहाँ पर हम ले आए इसको नीचे इमेज को उसके बाद कुछ इस तरह को यहाँ पर फ्लैश होता हुआ इफेक्ट दिखेगा तो वो क्या करना है इस पर क्लिक करना फ्लैश वाले पे और यहाँ पर किलोड पे क्लिक करना सॉरी प्लस पे क्लिक करना और यहाँ से डुप्लीकेट क्लियर कर देना ठीक है करने के बाद आपको फ्लैश वाले पे क्लिक करना जो फ्लैश कॉपी लिखा हुआ है इस पर क्लिक करना ब्लाइंडिंग एंड ऑपेसिटी पे जाना ठीक है और यहाँ से करना लाइटिंग पे जाना और यहाँ से ये जो कलर डोबेज करके दिख रहा है इस पर क्लिक करना ठीक है क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना तो इस लाइटिंग को एडजस्ट करने के बाद आपको क्या करना होगा ये जो तीन लेयर दिख रहा है आपको यहाँ से इन लोग को सिलेक्ट करना और यहाँ से क्या करना होगा आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से इसको ग्रुप बना देना है ठीक है तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर ग्रुप दिख जाएगा ठीक है जिसमें मैं देख पा रहा हूँ कुछ इस तरह से तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ग्रुप बन गया ठीक है इतना करने के बाद आपको क्या करना होगा सिंपली बैक आना और आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना ठीक है और यहाँ से क्या करना इस वाले इमेज पे क्लिक करना इफेक्ट पे क्लिक करना फिर और पे क्लिक करना कॉपी इफेक्ट करना ठीक है फिर बैक आना बीट वाला बजट पे जाना और क्या करना होगा आपको यहाँ पर नीचे आना इस ग्रुप पे क्लिक करना इफेक्ट पे क्लिक करना फिर और पे क्लिक करके पेज इफेक्ट करना ठीक है करने के बाद आपकी इमेज में कुछ इस तरह से इफेक्ट वगैरह देखने को मिलेगा जैसे कि देख पा रहे हो ठीक है इफेक्ट ऐड हो जाएगा उसके बाद क्या करना आगे आना इसमें कुछ भी नहीं करना आपको ठीक है आपको सिंपली आगे आना और जहाँ पर देख सकते कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर दिखेगा यहाँ पर भी कुछ नहीं करना
और यहाँ पर जो मैं फॉन्ट यूज किया वो लाइट ऑप्शन में डिफॉल्ट रहता है, ठीक है, आपको कोई डाउनलोड करके ऐड करने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो वो करना सिंपली आ जाना, ठीक है। तो गाइस जहाँ से वीडियो को ध्यान से देखना, तो आपको नीचे आना जहाँ पर आपको लेयर दिख रहा होगा, ठीक है। तो पता है आपको क्या करना, आपको स्टार्टिंग में आना, ठीक है। तो गाइस जहाँ से वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना, ठीक है। तो आपको देख सकते हैं यहाँ पर आपको यहाँ पर सिंगल बिट मार्क, ठीक है, और यहाँ पर डबल बिट मार्क दिखता है। तो इससे पहले यहाँ पर जितना भी आपका लेयर है यहाँ पर सिंगल पे क्लिक करना, कलर फिर से क्लिक करना, टेक्स्ट पे क्लिक करना और ऊपर से क्लिक करके आपको अलाइन बोर्ड सेलेक्ट कर लेना और आप कोई भी अपना इमेज को सिलेक्ट करना, प्लस पे क्लिक कर देना, ठीक है। आपका इमेज देख सकते कुछ इस तरह से ऐड हो जाएगा, जैसे कि आप देख पा रहे हो। फिर आपको आगे जितना भी लेयर मिल रहा है आपको सिंपली यही वाले इमेज को ऐड करना है, ठीक है। फिर सबको क्लिक करना, ऐड कर देना, फिर आपको आगे क्लिक करना, कलर फिर पे क्लिक करना, टेक्स्ट पे क्लिक करना और फिर उसे सेम इमेज को सिलेक्ट करके प्लस पे क्लिक करना, ठीक है। फिर आपको आगे आना, इस पर क्लिक करना, कलर फिर पे क्लिक करना, टेक्स्ट पे क्लिक करना और इस इमेज को सिलेक्ट करके प्लस पे क्लिक कर देना, ठीक है। देख सकते यहाँ तक आपको इमेज कुछ इस तरह ऐड हो गया, ठीक है। उसका फिर आपको डबल बिटमैप मिलेगा, यहाँ से इमेज को चेंज करना है, ठीक है। तो कोई दूसरा इमेज यहाँ पर सिलेक्ट करना और यहाँ से प्लस पे क्लिक कर देना, ठीक है। तो देख सकते कुछ इस तरह यहाँ पर इमेज ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपको आगे में जितना ही मिलेगा लेयर डबल बिटमैप से पहले यहाँ पर सब में इसी सेम इमेज को ऐड करना है, ठीक है। तो वैसे वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना ताकि आपको एडिटिंग में कोई प्रॉब्लम ना हो और आपको इजीली समझ में आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली फिर इसी इमेज को हम सिलेक्ट करेंगे, प्लस पे क्लिक करना, फिर आपको आ जाना, क्लिक करना और यहाँ से फिर उसी इमेज को ऐड कर देना है, ठीक है। तो देख सकते यहाँ पर ऐड हो गया। इसके फिर आपको यहाँ डबल बिटमैप मिलेगा, फिर यहाँ पर सिंपली वही काम करना, आपको चेंज कर देना इमेज को और सब में वही ऐड कर देना, ठीक है। जिस भी इमेज को सिलेक्ट करोगे प्लस पे क्लिक कर देना, ऐड हो जाएगा। उसके फिर आपको आ जाना, यहाँ पर क्लिक करना, कलर फिर पे क्लिक करना, टेक्स्ट पे क्लिक करना, कोई दूसरा मैच को सिलेक्ट करना, जो मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किया था उसी को यहाँ पर ऐड करेंगे, ठीक है। कलर फिर पे क्लिक करना, टेक्स्ट पे क्लिक करना और यहाँ से उसी इमेज को सिलेक्ट कर प्लस पे क्लिक करना। तो इसी तरह से जैसे आपको यहाँ पर इमेज को ऐड करना है, ठीक है। तो वैसे वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना, ठीक है, मैं आपको पहले बता रहा हूँ यहाँ पर, क्योंकि अब जैसे भी स्टेप मिस करोगे तो एडिटिंग खराब हो जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर डबल बिट मार्क है और यहाँ पर डबल बिट मार्क है और इसके बीच में सिर्फ दो लेयर है, ठीक है। तो हम दोनों में ही जो है इमेज को ऐड कर देना, जो भी आप सिलेक्ट करोगे। तो सिंपली मैं वो सिलेक्ट कर लेते हैं वाला, प्लस पे क्लिक करेंगे, उसके फिर आपको आगे क्लिक करना, कलर पे क्लिक करना, टेक्स्ट पे क्लिक करना और उसी इमेज पे सिलेक्ट करके प्लस पे क्लिक कर देना, ठीक है। फिर आपको आ गया और लास्ट में तीन लेयर में कोई अलग इमेज को ऐड कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ऐड कर देता हूँ फटाक से, यहाँ पर ऐड कर दिया। इसका जो भी इसी इमेज को ऐड कर देंगे जो भी हमने सिलेक्ट किया, ठीक है। फिर आपको आ गया ना लास्ट में भी इसी को ऐड कर देना। सो फाइनली गाइस देख सकते हैं यहाँ पर हमारा सब इमेज है कुछ ऐसे ऐड हो गया, ठीक है। लेयर के हिसाब से आपको ऐड कर लेना। करने के बाद अब आपको क्या करना होगा, सिंपली इंतजार करना है, ठीक है। आपको अपने सेव के फोल्डर को चुपके जाना और यहाँ से क्या करना होगा, चार लेयर को सिलेक्ट करना, ठीक है। प्लस पे क्लिक करके कॉपी फोल्डर कर देना, फिर बैक आना, बी का प्रयोग करना, ठीक है। प्लस पे क्लिक करके पेस्ट फोल्डर कर देना, ठीक है। इसके अंदर फोटो में काफी अच्छा कलर रेडी आपको देखने को मिल जाएगा। फिर बोला एंटर आना, चार लेयर को सिलेक्ट करना, ये सबसे बढ़िया करिए, बोला एंटर लेना। उसके बाद फोटो में काफी अच्छा कलर रेडी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करना होगा, सर्वर आइकन पे क्लिक करना, वीडियो क्वालिटी को सिलेक्ट करना, चाहे जो भी रखना चाहते हो रख लेना, एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना, आपका वीडियो पर एक्सपोर्ट हो जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना था, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।